बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, कल मैंने वीडियो अपलोड की थी। इसमें दो तीन भाइयों ने पूछा था जी शेड आपने कैसे बनाया और क्या चीज़ इसमें इस्तेमाल हुई है। तो बेसिकली ये शेड बना है बांस, सिल्की और जाली का सारा इस्तेमाल है इसमें। ज़्यादा आप देख सकते हैं कि छत जो सारी की सारी है सिल्की और बांस से बनी है, और ये जगह 8 फुट चौड़ाई और 15 फुट लंबाई में है। और जानवर माशाल्लाह इसमें खुले फिर सकते हैं और अपनी मर्जी से इधर उधर खा पी भी सकते हैं। तो ये इनके लिए खासी खुली जगह है। और आप ये देख सकते हैं कि इसमें ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल नहीं हुआ, ना ज़्यादा ख़र्चा भी नहीं है, और बड़ा ही मुनासिब सा है ये। और आपको बल्कि रिकमेंड मैं करूँगा कि आपने भी अगर कभी शेड ऐसा बनाना है तो आप इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करें।